20 मासूम बच्चे बस एक खांसी की दवा पीकर अपनी जिंदगी खो बैठे। जांच में पता चला इस सिरप में था डाइएथिलीन ग्लाइकोल, एक जहरीला केमिकल जो किडनी और लिवर को धीरे धीरे खत्म कर देता है। तमिलनाडु की श्रीसन फार्मा ने यह सिरप बनाया था बिना सही टेस्टिंग के। अब कंपनी के मालिक गिरफ्तार हैं, लेकिन यह सिर्फ एक कंपनी की गलती नहीं, यह हमारे सिस्टम की कमजोरी है। दवा जिंदगी देने के लिए होती है, छीनने के लिए नहीं।